एकदम साइलेंट और शांत होकर देखो क्या दिखाने वाला हूँ मैं आज। चुपचाप। यही तो होता है ज़िंदगी का असली मकसद। अभी तक सिर्फ देखा था कि यार मकड़ी किस तरह से अपना जाल बुनती है। देखो भाई क्या टैलेंट है। हम लोगों को, हम इंसानों को लगता है कि हमारे अंदर दिमाग है, हमारा एआई आ गया और हमने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली। मैं कहता हूँ हमारे बस पूछो ही मत। ये देखो भाई, ये ऐसे ही तो नहीं बना रही, इसमें भी उसने दिमाग तो लगाया है। और इस तरीके से पहले करके चारों तरफ, उसके बाद फिर इसको कवर किया। बीच में देख रहे हो आप लाइट सी जो बन रही है, वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे हो गया। और उसके बाद किस तरीके से ये कर रही है, एकदम शांति के साथ देखो किस तरीके से पूरा तैयार करके रखती है ये इसको। भाई ये है असली टैलेंट, मकड़ी का जाल। समझ में आई कुछ बात? आज मुझे बताओ। देखो साइलेंट होकर देखते हैं एक बार, बिल्कुल साइलेंट होकर एक बार ध्यान से देखो।